Sushant, if you want to connect, give me in advance. Sushant, if you want to connect and say something, give me in advance. Judgment Sun Moon. In advance. Okay, guys. So, yes, Sushant does want to connect, and somebody just, I was doing my daily predictions and somebody just texted me that maybe Sushant wants to connect with you, and I immediately stopped the daily prediction in between and took out the cards, and you saw the last card was Queen of Wands. Now I don't, my daughter is sleeping in the other room, so I don't have many cards as of now to look at what he wants to say, but whatever I have, I'm going to ask him. Okay, so what is it that you want to convey, Sushant? What is it that you want to convey? आप क्या convey करना चाहते हो? सुशांत आप क्या बोलना चाहते हो? What is it that you want to convey? Okay, should I pick this? Okay, Four of Cups की energy जो है, अगर आप देखें तो ये card कहीं ना कहीं show करता है that this person is, now I don't know why, but I have a feel that this person is Disha, like it is something related to Disha, it is something like Disha. Because I saw that card for Disha, and maybe he's saying that something with regards to her case might open up or might come into light, or unke case se related kuch bahar aa sakta hai, kuch roshni mein aa sakta hai. This feels like her to me, and I will just clarify if there is anything else. This also at times is when you are feeling emotional loss. Jab aap emotional loss feel karte ho, jab aapko aisa lagta hai ki kuch bhi nahi hai, kuch bhi workout nahi kar raha hai, and suddenly you see a cup coming, and suddenly there is a gain. Suddenly there is something that is helping you. Suddenly there is something that is protecting you. Kyunki kuch aapke paas aa raha hai jo ek gain hai. Agar aap dekhenge to ye iske kapde iske haath mein hai, but she still is able to protect herself. To uske paas phir bhi kuch hai jisse wo khud ko protect kar sakte. And somewhere there is something that is coming to light. This is God's hand. ये बोलते हैं कि divine hand या divine intervention होती है. I will still ask if what else is the message that he has. Sushant, what is it that you want to say? Okay, so okay, yes, it feels like something new is going to come with regards to, because this is again communication. Agar aap dekhe, Princess of Sword jo hai, wo communication hoti hai. The sword is kind of raised high, and that sword, this person is coming with some kind of communication. That communication is about death. That communication is about somebody who left the world, or somebody who left the world in a different way, but that's, the person is illuminated now. So this is death and rebirth. This is actually getting into some new energy. So mujhe aisa lagta hai ki ho sakta hai ki usse रिलेटेड कोई न्यूज़, कोई खबर, कोई सिचुएशन, कुछ ओपनिंग अप जो है वो हो सके, एंड ही इज जस्ट सेइंग दैट ही इज जस्ट प्रिपेयरिंग अस दैट बी रेडी फॉर इट. वी माइट हैव टू पुल अप अनदर फाइट, सो बी रेडी फॉर द फाइट दैट इज गोइंग टू कम. लेट्स सी इफ देयर इज एनी अदर मैसेज. तो तैयार रहिए फाइट के लिए. और मैं इंग्लिश हिंदी दोनों बोल रही हूँ इसमें, बिकॉज आई प्रॉब्ली नॉट हैव टाइम टू मेक इंग्लिश वीडियो सेपरेटली, बट मैं दोनों चीज़ें कवर कर रही हूँ. आई एम कवरिंग बोथ, सो यू विल बी एबल टू काइंड ऑफ लिसन टू इट एंड अंडरस्टैंड वॉट द मैसेज. Sushant, what else do you want to say? What do we need to know? Emperor. Again, now a very powerful card, और Emperor का card होता है जहाँ पे some kind of authority comes into pictures. कोई authority picture में आती है, कोई authority step लेती है, और this also is कि इनके पास इनकी wand है और यहाँ light है, and he's aware कि उसके पीछे कोई इंसान है. He's not saying it right now. Maybe he's not saying it right now, but doesn't mean that he will not. So he's aware. उनको पता है कि उनके पीछे कोई इंसान है, उनको पता है कि उनके पीछे कोई देख रहा है, and जो भी person छुप के देख रहा है, that person is also aware of the power. उसको भी power का पता है. And Emperor is a card जिसके पास experience होता है, जिसके पास ability होती है, जिसको सब कुछ पता होता है, and then this person takes action. And I think that again everything is indicating towards the same thing. सब कुछ action पे ही indicate कर रहा है. Now I want to ask him, there is a big fight that is going on right now, and I will pick up some cards that were here which I did use for my daily prediction. Okay, so I want to ask him, whatever fight is going on right now, and you know, some people are being questioned, family is being questioned, does he want to say anything about that? Sushant, do you want to say anything about that also? See, again the card is, don't close your heart.
Don't close your heart. Don't try to hold on to things. Don't try to hold on to situations. Don't try to hold on to onto your questions. दूसरों का दिल भी मत close करो और अपना दिल भी मत close करो. Open up होना ज़रूरी है. Elimination ज़रूरी है. ये इसके throat के आसपास जो है ये वो जो light है आपको दिखाई दे रही है, और heart के ऊपर इसने coins रखे हैं, तो अपना heart जो है वो बिल्कुल close करके या बंद करके बैठा हुआ है. और there are butterflies if you see, golden butterflies here. So yes, the transformation will only happen when you open your heart. Transformation तभी होगी जब अपना heart open up करोगे. Don't close your heart. You don't have to be emotional about everything. This card is very very clear. आपको चीज़ों को, situations को पकड़ के नहीं रखना है. आपको हर चीज़ को emotionally नहीं लेना है. You have to open your heart. And this is a card जो at times ये भी show करता है कि some people are just trying to hold on to money. Or they are trying to use the money, but that will not give them what they need. So again, transformation आ रही है. Transformation तभी आएगी जब अपने heart को आप open करेंगे. तो please open your heart and ask the right questions. Sushant, anything else that you want to say about this whole situation? Because बहुत कुछ धमकियाँ और पता नहीं क्या-क्या हो रहा है. तो if there is anything that you want to say to your fellow SSRNs, people who are fighting for you, if you want to say anything to them. Okay, Ace of Pentacle, keep your eyes focused on your aim because she is, and now the ace is actually showing up. So, ab wo ace dikhna shuru ho gaya hai. There are flowers, there is growth, there are roses, and ek naya sun jo hai wo rise kar raha hai. So, after all the struggle, all the issues, all the problems, ek naya sun rise karega. Aap apne aap pe focus rahiye, aap positivity pe focus rahiye. You be focused on positivity and good things. The second is Eight of Cups, and Eight of Cups is a card which says that you need to let go of your emotions. Come out of your comfort zone. So, and there is a new sun that is rising here as well. तो यहाँ पे भी एक नया sun जो है वो rise हो रहा है, और आपको अपने emotions से बाहर आना है. वो cards बोल रहे हैं कि आपको अपने emotions से बाहर आना है. Emotions को पीछे छोड़ दीजिए, comfort zone को पीछे छोड़ दीजिए, और नए sunrise के साथ आगे बढ़िए. Move ahead with the new sunrise. Let go of your comfort zone. Queen of Swords की एनर्जी है. Queen of Swords, and you see so many dogs here, and I want to see the last card, King of Swords. So see, now I think that it is a very very clear message to all of you guys that he wants you to be as powerful as him. He wants you to come in power and stand together with him. वो चाहते हैं कि आप उनके साथ आएं, आप उनके साथ खड़े रहें उस पावर में, उस कम्युनिकेशन में, उतने ही पावरफुल तरीके से. There are so many dogs if you see. Dogs are loyal. Dogs is about loyalty. So definitely, and dogs is about friendship as well. So he has support. He has, and he wants you guys to be there in equal, like king and queen. So basically, be the kings and the queens of this movement. Be loyal to each other. Be loving to each other. And अगर आप देखें तो ये जो बिना मतलब के चार्ज करने वाले नहीं हैं, और इसलिए बिना मतलब के चार्ज करने की ज़रूरत नहीं है, और जो बिना मतलब के चार्ज कर रहे हैं उनसे डरने की ज़रूरत नहीं है. You don't have to be scared of anybody who's kind of, you know, like charging at you without any good reason behind it. And hold your sword of communication high. You need to hold your sword of communication high. वो चाहते हैं कि वो हम at par उनके साथ आएं, और at par आके जो भी हमारे emotions हैं उनको side पे रख दें. और actually में एक नई beginning, एक नया sunrise जो है वो हो रहा है, या वो already हो चुका है almost. And maybe this card can also indicate Sushant and Disha, or Sushant and Jia. So a lot of other people, a lot of other situations I think is going to come to the light. बहुत और चीज़ें जो हैं वो रोशनी में आ सकती हैं. This is a sudden connect, तो मुझे भी ज़्यादा नहीं पता. But I just want to ask if there is anything else that, क्योंकि मेरे mind में अभी कोई question नहीं आ रहा है. I just woken up, और मैं अपनी daily predictions ही करने की कोशिश कर रही थी. So Sushant, anything else that you want to say? Okay. Again he gave the same card, Four of Cups. और मैं हमेशा cards discard नहीं करती हूँ जो आते हैं. तो Princess of Cups. So basically emotions, new situations, communications. कहीं ना कहीं जो अबिलिटी है चीज़ों को देखने की, पास्ट प्रेजेंट फ्यूचर, रिसोर्सेस, नई बिगनिंग्स, पैशन, somebody जो हर्ट है, somebody जो हील हो रहा है. और मनी पावर तो हमें पता ही है, लेकिन मनी पावर विल नॉट वर्क बिकॉज देर इज़ अ न्यू सर्वाइवल, देर इज़ अ चेंज दैट इज़ हैपनिंग देयर. हार्ट इज
balanced. Somebody is actually walking away with whatever they could. Seven of coins, patience, knight of swords, communication, home, and heartbreak. Now, if this is like exactly at the same place, home, family, and heartbreak, and this is like 10 of wands, like realizing the things for what they are. High priestess, coming out of the secrets and manifesting what you want to. Empress, mama, coming back, getting to the world, connecting to the power. So, आपकी power के साथ connect करना, growth के साथ connect करना और gift मिलना, universe से आपको gift मिलना और communication आना. So, मुझे लगता है कि सारा total जो है वो same ही message मुझे बार बार लग रहा है कि कुछ बहुत strong communication, कुछ बहुत strong action होने वाला है. He needs you to support this and कहीं ना कहीं शायद he also wants you to know कि अभी तक कुछ अगर नहीं हो रहा है तो the one of the reasons for it is because he wants justice for Disha as well or other people as well and he's working on those as well. So, is there anything else, Shant? When can we? I wanted to say, when can we hear something? The karmic trench, four of scrolls, four of fours, amazing. The two fours and one five. Okay. ये बोलते हैं, ये basically अगर आप इनको दोनों को cards को ध्यान से देखो तो ये spring और autumn दिखा रहे हैं, right? Four of forces, एक तरफ spring है और एक तरफ autumn है. तो weather changes के बीच में, क्योंकि मैं बोल रही थी कि हमें कब तक कुछ मिलेगा, right? तो ये trench है, ये actual में वो खेत बो या बीज बोने की कोशिश कर रहा है और हमने वही किया है probably. अभी trench खुद रही है, बीज बोए जा रहे हैं और जब बीज बोए जाएंगे, हल यहाँ है, इफ यू सी, हल यहाँ है और जब बीज बोए जाएंगे उसके बाद ही फसल होगी. और जब एक्चुअल में वेदर चेंज होगा स्ट्रीमिया ऑटम से, एक वेदर से दूसरे वेदर में, तो ऑटोमेटिकली वहाँ पे कुछ ना कुछ कम्युनिकेशन, कुछ ना कुछ बैलेंस, कुछ ना कुछ चेंजेस होंगे. लाइक या फिर अगर आप इसको ऐसे देखो तो ऑटम जो है वो पतझड़ होता है, जहाँ पे पुराने पत्ते झड़ जाते हैं और वो नीचे है, विच मीन्स पुराने पत्ते झड़ गए हैं और झड़ रहे हैं ऑलमोस्ट, और नई ग्रोथ जो है दैट इज ऑलमोस्ट अबाउट टू कम, क्योंकि उसके बाद फाइव ऑफ रोजेज है. और अगर आप फाइव ऑफ रोजेस के कार्ड को देखो तो यहाँ पे दो तरह के लोग हैं. एक है जो तितली को देख रही है एंड हाउ ब्यूटीफुल द स्पैरो इज, द बटरफ्लाई इज, और एक है यहाँ पे जो एक्चुअली में एम लगा रहा है और वो किसी को हिट करने की कोशिश कर रहा है, राइट? सो इट इज अपॉन यू कि आप किस एनर्जी में हैं. लाइक आर यू एमिंग एट समबडी और आर यू लुकिंग एट ट्रांसफॉर्मेशन? तो ट्रांसफॉर्मेशन में अपना फोकस रखिए और ये फोर से फाइव में आने में ज़्यादा वक्त नहीं लगेगा. द ट्रेंच इज ऑलमोस्ट देयर, बीज आ गए हैं, बोना शुरू हो चुके हैं और रिजल्ट भी जल्दी ही मिलेगा. जो भी जिन भी लोगों ने जो गलत किया है या जो भी ऐसा किया है जो उनको नहीं करना चाहिए था, उसकी सज़ा भी मिलेगी. सुशांत, एनीथिंग एल्स दैट यू वॉन्ट टू से? मेरे पास अभी यहाँ पे ना बहुत ज़्यादा कार्ड्स भी नहीं है. लाइक आई सेड, एनीथिंग एल्स दैट यू वांट टू से? एनीथिंग? ओके, एक डेक ना मैंने यूज नहीं करना था. आई डोंट नो व्हाई वाज आई अट्रैक्टेड टू गेट दिस डेक, और प्रॉब्ली मे बी हमें इससे एक कार्ड निकाल के देखना चाहिए. इफ देयर इज अ मैसेज फ्रॉम हियर, सुशांत, व्हाट इज द मैसेज दैट यू वांट टू गिव? ओके, बहुत दूर गया. डू यू सी दिस? फांसी दिखाई दे रही है आप लोगों को, हैंग्ड मैन, त्यागा. ओके, सो डेफिनेटली एक बहुत बड़ा सिग्नल है दैट एक स्टक एनर्जी है, एक हैंग्ड मैन एनर्जी है जो चल रही है तब से. हम सब इसी फांसी के चक्कर में पड़े हैं कि किसने लगाई, क्यों लगाई, क्या है, और द सिचुएशंस आर स्टिल स्टक. हम उसमें से कुछ निकाल नहीं पा रहे हैं. व्हाट एल्स डू यू वांट टू से? हाउ डू यू वांट टू क्लेरिफाई दिस? सुशांत, आप कैसे इसको क्लेरिफाई कर दोगे प्लीज? आप इसको क्लेरिफाई कर दोगे प्लीज? गिव अस एनी अदर मैसेज to clarify this hanged man. Okay, we have many. Empress, okay, first. मैं उसके बाद आया, मैं interpret करती हूँ. Empress first, hierophant, नहीं second hierophant नहीं है, Empress first, fool second, hierophant third, Earth Nareshwar temperance fourth, devil लास्ट. ओके, सो ये इन्होंने हैंग्ड मैन को क्लियर किया है कि हैंग्ड मैन कहाँ से आया है. फूल,
ओके सो इन्होंने हैंगमैन को क्लियर किया है कि हैंगमैन कहाँ से आया है. और एम्प्रेस एक एम्प्रेस को आप इस तरह से ले सकते हो कि एक थॉट होती है या एक आइडिया होता है या एक चीज़ होती है जो किसी के माइंड में आती है, किसी के लाइफ में आती है, और उसको वहां से आप एग्जीक्यूट करते हो. वहां से आप एग्जीक्यूट करते हो. एग्जीक्यूशन के वक्त आप पावर यूज़ करते हो, आप अथॉरिटी यूज़ करते हो. अथॉरिटी यूज़ करने के बाद आप एक्चुअल में चीज़ों को बैलेंस करने की कोशिश करते हो, और वहां से यू गेट इन टू दैट एनर्जी जहां पे आप डेविल को डायरेक्टली फेस करते हो. तो हैंग्डमैन कहां से आया? हैंग्डमैन यहां से आया कि एम्प्रेस जो है वो एक तरह से ग्रोथ नर्चरिंग एनर्जी भी होती है, राइट? जो नर्चरिंग एनर्जी आपके साथ होती है, और वो नर्चरिंग एनर्जी जब ऐसी एनर्जी में चली जाती है विदूषक, राइट? सो प्रॉब्ली ही इज शोइंग हिज जर्नी दैट वो एक एनर्जी की तरह आए, विदूषक बने. विदूषक ही वॉज अ विदूषक, राइट? वो ऐसे थे जिनके पास बहुत सारी नॉलेज थी, बहुत सारी चीज़ें थी. हैरोफेंट, कुछ पावर, कुछ बलवान, कुछ पावर, कुछ चीज़ें, कुछ अथॉरिटी जो वो कर रहे थे, जो चीज़ें वो कर रहे थे, जो एनर्जी थी उनमें, जो नॉलेज थी उनमें, वो सारी चीज़ें जो हैं वो सामने आने लगी या वो सामने आई. कहीं एक बहुत स्ट्रांग पावर, एक बहुत स्ट्रांग शिव और शक्ति, अर्धनारेश्वर, टेम्परेंस, एक बैलेंस, एक नई एनर्जी, एक नई कनेक्शन जो है वो साथ में आई. एंड देन ही कनेक्टेड विद सम पीपल एज वेल. और वहां से बिकॉज ऑफ दैट कनेक्शन, जहां पे ही कनेक्टेड विद सम पीपल एंड ही वाज फीलिंग प्रॉब्ली कंप्लीट विद इन हिमसेल्फ, वो अपने आप में कंप्लीट फील कर रहे थे, वहां से डेविल कुड नॉट टेक इट एंड डेविल एनर्जी बिकेम स्ट्रॉन्गर. तो डेविल एनर्जी जो है वो शायद इस सारी इंटेलिजेंस, इस सारी एनर्जी को, इस सारी चीजों को समझ नहीं पाई, ले नहीं पाई, एंड इट बिकेम स्ट्रॉन्गर. और वो हैंग्डमैन को, दैट लेड टू हैंग्डमैन, एज इन दैट लेड टू मर्डरिंग हिम और पुटिंग हिम इनटू दैट सिचुएशन. और सुशांत, व्हाट शुड वी डू? व्हाट इज द मैसेज फॉर अस? हमें क्या करना है सुशांत? आप अपने सारे फेलो SSRNs को जो आपके लिए फाइट कर रहे हैं, जो अभी सही साइड पे हैं, नई साइड पे हैं, आपकी साइड पे हैं या कुछ और कर रहे हैं, क्या मैसेज देना चाहते हो? अगेन हैंग्डमैन का कार्ड आया है गाइज. आई एम जस्ट लाइक हैंग्डमैन और जजमेंट का कार्ड आया है. कुछ बहुत स्ट्रांग होने वाला है आज. मुझे ऐसा लगता है कि वो बताना चाह रहे हैं कि हो सकता है कि उनकी सुसाइड को लेकर कोई ऐसी चीज़, कोई ऐसी बात आए जो बहुत सारे रिपल्स क्रिएट करे. अगर आप देखें यहाँ पे पानी में रिपल्स क्रिएट हो रहे हैं. आपको अपनी कामर एनर्जी में रहना है, आपको अपनी बैलेंस्ड एनर्जी में रहना है, क्योंकि रिपल्स क्रिएट होने वाले हैं. मतलब फॉर श्योर रिपल्स क्रिएट होने वाले हैं. कुछ है आज की एनर्जी में, और नॉट नेसेसरी, मुझे नहीं पता, मैंने कभी इनको ऐसे नहीं देखा है कि ऐसे सडन कनेक्ट हुआ हो इतना स्ट्रांगली कि किसी ने मुझे बोला हो और एकदम कनेक्ट हो भी गया हो इमिडिएटली. और ये देखिए जस्टिस, थैंक गॉड, फाइनली. ओके, अब हो सकता है कि कुछ रिपल्स क्रिएट हो सकता है उनके सुसाइड को लेकर कुछ चीजें हों, कुछ लोग दोबारा से वो चीज प्रवोक करने की कोशिश करें. विल ऑफ फॉर्चून का कार्ड आया है, चीजें टर्न होंगी, चेंज होंगी. हेरोफेंट का कार्ड आया है, अथॉरिटीज आएंगी बीच में. फूल का कार्ड आया है, चीजें नए तरीके से बिगिन होंगी. एंड अल्टीमेटली देयर इज जस्टिस, एंड कोई भी इस जस्टिस को होने से नहीं रोक सकता है. एंड सुशांत इज वेरी क्लियर कि आप लोगों को डिसहार्टन नहीं होना है. आप लोगों को टावर, सी द टावर, टावर, आप लोगों को नेगेटिव एनर्जी में नहीं आना है. टावर जो है वो डेफिनेटली गिरेगा, और जस्टिस जो है वो डेफिनेटली, मोर देन डेफिनेटली जस्टिस होगा. सुशांत, एनी लास्ट मैसेज दैट यू वांट टू गिव, और एनी अदर मैसेज दैट यू वांट टू गिव, आई एम हियर फॉर यू. आप जो भी मैसेज देना चाहते हो. होप गाइज, डोंट लीव होप, उम्मीद मत छोड़िए. डोंट लीव होप. वो बिल्कुल अकेली यहाँ पे आइलैंड के बीच में है. शी इज लुकिंग एट थिंग्स, बट एट द सेम टाइम देर इज अ सनराइज दैट इज हैपनिंग फ्रॉम हियर. यहाँ से सनराइज हो रहा है, और उम्मीद जो है बिल्कुल नहीं छोड़नी है. उम्मीद हमारी चाबी है बेसिकली, और आपने उम्मीद पे दुनिया जिंदा है बोलते हैं ना, उम्मीद पे सब कुछ है. तो आप उम्मीद बिल्कुल मत छोड़िए, और वो डेफिनेटली आपको ये बताना चाहते हैं कि उम्मीद बिल्कुल मत छोड़िए. और जो भी लोग इसमें इन्वॉल्व है ना, जिन भी लोगों ने ये सब किया है, जैसे भी इन्वॉल्व है, वो जस्टिस होगा ही होगा, वो कहीं नहीं जाएंगे. लेकिन हाँ, ये हो लगता है कि हमें कुछ ऐसा प्रतीत हो या कुछ ऐसा सामने आए या कुछ ऐसा लगे जिसके कारण वो अपने आप को बचाने के लिए गलत चीज़ों का यूज़ करें. अगेन मुझे ये कार्ड फिर से गिर गया, मतलब दूसरे कार्ड से धक्का लगा और ये कार्ड फिर से गिर गया. और दिस इज समथिंग अनएक्सपेक्टेड, दिस इज डिवाइन हैंड, बट दिस इज समथिंग टू प्रोटेक्ट यू एज वेल. हीलिंग का कार्ड है, इकट्ठे रहें, हीलिंग करते रहें. ही नीड्स हीलिंग, और हम करते हैं, राइट? हम करते हैं, हर रोज हीलिंग करते हैं हम. सो जो लाइव करती हूँ मैं अराउंड
7 7 7 5 एवरी डे हम हीलिंग करते हैं सुशांत को 7:30, तो हम वो कंटिन्यू करेंगे और मैं चाहती हूँ और भी लोग उस हीलिंग में जुड़ें. नॉट नेसेसरली कि आपको मेरे चैनल पे आना है, मेरे लाइफ से करना है, लेकिन आप खुद भी कर सकते हैं. प्लीज़ सब लोग इकट्ठा होकर हीलिंग करें, लाइट की तरफ देखें, रोशनी की तरफ देखें, पॉजिटिविटी की तरफ देखें, पेशेंस रखें, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है. एक दूसरे को सपोर्ट करें, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है. एंड विल बी एबल टू सी अ ब्राइटर फ्यूचर, हम एक ब्राइटर, अच्छा, बेहतर फ्यूचर जो है देख पाएंगे. और प्रॉब्ली सुशांत इमीडिएटली इसीलिए कनेक्ट किए क्योंकि हो सकता है कि अभी कुछ होने वाला हो, या आज की एनर्जी में कुछ होने वाला हो, या आज या कल में कुछ होने वाला हो, या कुछ हो रहा हो, और बहुत ज़रूरी हो हमें वो जानना ताकि हम प्रिपेयर्ड रहें कि जो भी होने वाला है उसके लिए, और हम घबराएं ना, या हम नेगेटिव ना हो, या हम परेशान ना हो. सुशांत, एनीथिंग एल्स दैट यू वांट टू से? ओके ओके. सो पहला कार्ड है विंग्ड मैसेंजर्स. तो आप सब लोग जो भी पंखों वाले जो भी मैसेंजर्स होते हैं, चाहे वो एक मक्खी या मच्छर ही क्यों ना हो, या चाहे वो बर्ड्स ही क्यों ना हो, पंखों वाले जो भी होंगे वो आपको कोई ना कोई मैसेज लेके आएंगे. मे बी आप में से सब लोग किसी ना किसी पंखों वाले एनिमल या बर्ड को आज के दिन देखेंगे. दिस इज इनक्रिसेंट मून, तो चांद के साइकिल जैसे जैसे चेंज होगी उसमें और क्लैरिटी आएगी, लोगों के फेसेस और क्लियर शुरू होंगे होना जो ऑलरेडी हो चुके हैं. और लास्ट इज विश फुलफिल्ड, ब्यूटिफुल. सो डेफिनेटली जो भी आपकी विशेज हैं वो पूरी फुलफिल होंगी और हम अल्टीमेटली वी विल रीच टू जस्टिस, अल्टीमेटली हम जस्टिस पे जाएंगे. और मेरे को ऐसा लगता है कि एक मैसेज मैं लास्ट लेना चाहूंगी फॉर दोज पीपल जो ग्रुप्स में बट रहे हैं ना, जो बोल रहे हैं इसको नहीं बोलना, उसको नहीं बोलना, इसको बोलना गलत है, उसको बोलना गलत है, जो क्वेश्चंस भी पूछने नहीं दे रहे हैं, मतलब जो बिल्कुल ही वो हो रहे हैं. तो अगर आप कोई भी मैसेज उन लोगों के लिए देना चाहो जो समझ नहीं पा रहे हैं इस एनर्जी को, या जो समझ नहीं पा रहे हैं कि क्यों ज़रूरी है बोलना, क्यों ज़रूरी है क्वेश्चन करना, क्यों ज़रूरी है सही चीज़ सामने लाना, कैन यू जस्ट गिव वन मैसेज फॉर दोज पीपल? डू यू सी दिस? जब आप नहीं पूछते हो क्वेश्चंस, जब आप जो डेविल है वो आपको डराने की कोशिश करता है, आप डरते हो, आप नेगेटिविटी में आते हो, आप नहीं क्वेश्चन पूछते हो, आप अपने आप को डेविल एनर्जी में ही पाओगे. क्योंकि जो डेविल है उसका काम है लोगों को डराना और चुप कराना. जो डेविल है वो लोगों को डराएगा और चुप कराएगा. तो आपको चूज करना है कि विच साइड डू यू वॉन्ट टू गो, वट डू यू वॉन्ट टू डू. डू यू वॉन्ट टू आस्क क्वेश्चन और डू यू वॉन्ट टू बी एट अ डेविल साइड कि आपने कुछ पूछा और मैं आपको मार दूंगी या मैं आपको मार दूंगा. एंड देन देर इज अ कार्ड ऑफ वर्ल्ड. वर्ल्ड कार्ड है ब्राह्मण. सो अगर आप ये कार्ड देखो, वर्ल्ड कार्ड है, इनके तीन फेसेस आपको यहाँ पे दिखाई देंगे. यहाँ पे कुछ लिखा हुआ है जिन्होंने हाथ में पकड़ा हुआ है और यहाँ फ्लावर है, ये फ्लावर के ऊपर बैठे हैं मल्टीपल हैंड्स. आपको विष्णु, एक तरह से अगर आप बोलो तो विष्णु अवतार, उस तरह से इनको देख सकते हो आप. और ये कार्ड है जहाँ पे सारे वर्ल्ड को एक साथ आना है, क्योंकि सारी दुनिया एक साथ जो होती है उससे ज़्यादा बलवान कुछ नहीं होता और डेविल भी उसके आगे कुछ नहीं कर सकता है. मल्टीपल फेसेस हैं, इसका मतलब है कि मल्टीपल लोगों को, अलग अलग तरह, अलग अलग माइंडसेट के लोग एक साथ आ सकते हैं. क्योंकि अगर आप देखें इनके हेड भी लगभग अलग हैं, तो मल्टीपल माइंडसेट के लोग, मल्टीपल लाइफ फ्रेम से लोग एक साथ आ सकते हैं. आप किसी भी एक्सपर्टीज, आपकी कुछ भी हो सकती है, आप किसी भी चीज़ पे वर्क करते हुए हो सकते हैं, आपका बोलने का तरीका, आपका बोलने का अंदाज अलग हो सकता है, लेकिन अल्टीमेटली आपको एक पॉजिटिव एनर्जी, एक कामर एनर्जी, एक इकट्ठी एनर्जी में आना है. एंड व्हेन द होल वर्ल्ड कम्स टुगेदर, दैट इज व्हेन, और कल 21st है, दैट इज व्हेन दुनिया जो है वो बदलती है. अगेन, डेविल से डरने की जरूरत नहीं है. और ये नेगेटिव चीज़ें जो है ना, डराना, धमकाना, लालच देना, वो करना बंद कर दीजिए. उससे आपको कोई फायदा कहीं से नहीं मिलने वाला है. अब सुशांत के मैसेजेस हैं और आपको क्लियर दिखाई दे रहे हैं, आपको क्लियर सुनाई दे रहे हैं. और आप में से जिन लोगों को क्वेश्चन है कि सुशांत कनेक्ट क्यों नहीं करते हैं, उनसे कनेक्ट क्यों नहीं करते हैं, सिर्फ कुछ लोगों से कनेक्ट क्यों करते हैं, क्योंकि आप अपने चक्रा में बैलेंस नहीं हो, आप अपने हायर पावर के साथ कनेक्टेड नहीं हो, इसलिए सुशांत आपके साथ कनेक्ट नहीं कर पाते हैं. द मोमेंट आप अपनी हायर पावर के साथ कनेक्ट होंगे, आप ओपन अप होंगे, आप अपनी एनर्जीज को ओपन अप करेंगे, वो आपसे कनेक्ट करेंगे, बिकॉज ही इज कनेक्टेड टू ऑल ऑफ यू, ऑल ऑफ अस. सुशांत अगेन हेरोफेंट का कार्ड आ रहा है, मुझे लग रहा है अथॉरिटीज से भी शायद कुछ आने वाला है आज. मून, ओके गाइस, लेट्स सी. मून में लिखा है इसमें, अगर आपको दिखाई दे रहा हो तो में लिखा है इसमें, ये देखिए में, और स्टार है, मून है, और ऊपर एक छोटी सी बॉटल है जिसके अंदर कुछ बंद है. सो अगर आप इसको मून की तरह लो, या अगर आप किसी चीज़ के ऊपर एक बॉटल रखी है जिसमें कुछ बंद है,
उस तरह से लो, लेकिन डेफिनेटली मून की साइकिल के साथ, मून के चेंजेस के साथ व्हील ऑफ फॉर्चून भी चेंज हो रहा है एंड अथॉरिटीज विल स्पीक अप, चीज़ें होंगी. सो आई थिंक दैट इज़ ऑल. मैं एक बार लास्ट पूछ लेती हूँ इफ देर इज़ एनीथिंग एल्स. ओके या कीप योर स्वॉर्ड हाई, कीप सेइंग राइट थिंग्स, कीप आस्किंग राइट क्वेश्चंस, कीप मूविंग फॉरवर्ड, कीप योर स्वॉर्ड हाई, वेरी इंपॉर्टेंट सब लोगों के लिए. अपनी स्वॉर्ड्स हाई रखो, अपनी कम्युनिकेशन एप्ट रखो, अपनी थॉट्स एप्ट रखो, क्वेश्चंस पूछो, चीज़ें बोलो एंड ये इस एनर्जी में मत जाओ कि डिसअपॉइंटमेंट एंड देर माइट बी दिस एनर्जी फॉर अ वाइल बिकॉज दे विल ट्राई टू, ये स्वॉर्ड्स इसके पीछे है ना, पीठ पे मारने की कोशिश की जा रही है या चुप कराने की या जेल में बंद करने की या जो भी, जिस तरह से भी. द पॉइंट इज डोंट गिव अप, यू डोंट हैव टू गिव अप. व्हाटएवर हूएवर इज डूइंग एनीथिंग, डोंट गिव अप, ही इज विद यू गाइज. सुशांत आर यू विद अस? Sushant, are you with us? Absolutely, he is. See, whoever is having the sword eye, whoever is actually fighting for the truth, whoever is moving towards positivity, hanged woman, right? Whoever is fighting this cause that he was not hanging himself, she can't hang herself upside down, and emotionally connected to him, he is with all of us. जो भी उनके साथ, जो भी आवाज़ उठा रहे हैं, जो भी उस फाइट को लड़ रहे हैं, जो भी अथॉरिटी या अथॉरिटी के साथ ने अथॉरिटी को चैलेंज कर रहे हैं बेसिकली, या टेस्ट कर रहे हैं, चेक कर रहे हैं, जो भी लोग ये मानते हैं कि उन्होंने खुद को खुद नहीं लटकाया है, क्योंकि ये अपने आप को पॉसिबली उल्टा खुद नहीं लटका सकती है, और उनके साथ डेफिनेटली सुशांत कनेक्टेड हैं. और अगर आप देखें तो ये एक तरह से ककून है जिसमें से फाइनली बटरफ्लाई जो है वो निकलती है. तो यस, ही इज़ विद अस, हिज एनर्जीज आर विद ऑल ऑफ अस. और वो ककून से बटरफ्लाई जब निकलती है ना, तो दैट कम्स टू द वर्ल्ड, राइट? वो बटरफ्लाई सारी दुनिया में आती है. सुशांत, व्हेन आर यू कमिंग बैक? सुशांत, व्हेन आर यू कमिंग बैक? Just one last question, please. When are you coming back? Transformation. Things are changing at cellular level, deep healing. And somewhere he is into a deep healing. वो deep healing में है इस time पे. उनके changes हो रहे हैं या healing हो रही है. And probably as soon as that healing is done, he will be back. अगर आप देखें तो ये एक तरह से रेगिस्तान में है. और ज़्यादा नहीं मैं बोलूँगी, लेकिन यहाँ बिल्ली भी है और इसके हाथ में एक वैन भी है. तो यू कैन सी व्हाट दैट कैन सिग्निफाई एज वेल, कि जब क्वीन ऑफ वैन सामने आएगी देन ही विल कम बैक एंड दैट्स द ट्रांसफॉर्मेशन, दैट्स द ट्रांसफॉर्मेशन. और ये है राइट टू पैसेज, क्रॉसिंग द थ्रेश होल्ड. और यहाँ पे एक केव है और उसके बाद पैसेज क्रॉस हो जाएगा. सो देर इज अ केव एंड द पैसेज विल बी क्रॉस देन. दिस इज अ इनिशिएशन. सो इनिशिएशन हैज ऑलरेडी हैपेंड. ही हैज द राइट टू पैसेज. इनिशिएशन हो गई है एंड इट इज अबाउट टू हैपन. यू सी अ स्नेक हेयर? हेयर, देर इज अ स्नेक हेयर. आई फर्स्ट टाइम नोटिस देर इज अनदर स्नेक हेयर. सो देर इज अनदर वन हेयर. See, so this is transformation. These snakes are transformation and leaving the old skin behind. And the snake is actually very, very fierce here. Has his mouth open, realized multiple things. So yes, guys, be ready. Definitely the justice is going to happen. Definitely good things are going to happen. And मुझे लगता है कि one of the reasons why he connected was to just warn us that कुछ होने वाला है and we don't have to lose heart. We don't have to be negative. We have to continue fighting and yeah, Council of Light, Unbound. The ever unfolding rose. Yes, kuch unfold hone wala hai, kuch hone wala hai. Just be prepared for it and know that justice will happen. Okay, chalo guys, thank you so much. All the best. Bye.